क्या आप अपनी पुरानी गाड़ी एक्सचेंज करना चाह रहे हैं? और आपको पुरानी गाड़ी की मुनासिब वैल्यू नहीं मिल रही? तो अब हम लाए हैं आपके लिए एक्सचेंज प्रोग्राम। एक ही छत तले अब आपको मिलेगी पुरानी गाड़ी की बेहतरीन वैल्यू। एक्सचेंज प्रोग्राम में हासिल करें अपनी ड्रीम कार। तो देर किस बात की, आज ही तशरीफ लाइए सुजुकी यूनिक मोटर्स मुल्तान। मज़ीद मालूमात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर राब्ता कीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।